आइए आज मेडिटेट करते हैं गंगा जी के साथ। आज मानसिक रूप से इस गंगा मैया में एक डुबकी लगाते हैं और पवित्र आनंदित उस भाव को अपने अंदर महसूस करते हैं। हम अपवित्र पवित्रो वा सर्वावस्थां गतो विवाह या स्मरेत पुंडरीकाक्षं सा बाह्यभ्यंतरः शुचिः। ये गंगा मैया है और जब हम इसका स्पर्श कर लें, विचार में भी धारित कर लें, एक बूंद भी हमारे ऊपर इस माँ की अमृत स्वरूप पड़ जाए तो हम पवित्र हो जाते हैं। पूरे विश्व में गंगा मैया जैसी कोई जीवनदायिनी पवित्र, इतनी पवित्र, जो स्वयं शिव ने प्रदान की है पूरे मानव मात्र के लिए, ये अद्भुत है गंगा मैया। इनके दर्शन से ही हमारे सारे पाप धुल जाते हैं। तो आइए आज हम अपने मन में बसे उन दूषित विचारों को इस निर्मल बहती गंगा में, जो स्वयं कहती है कि मैं तो तुम्हें तारने के लिए ही बनी हूँ, इसमें अर्पित करते हैं, डाल देते हैं, फील करते हैं। सिर्फ हमारा शरीर ही नहीं, अपितु जो हमारे मन के वो दुर्विचार जो हमें जीवन में परेशान करते हैं, उनको त्यागते हैं। तो आप सब मानसिक रूप से महसूस करें कि इस गंगा मैया में आपने अपने जीवन के वो सारे विचार डाल दिए जो नहीं चाहिए। अनेक डर हो सकते हैं या पुरानी कोई बात हमने रखी है जो अप्रिय है, या कैसा भी कलेश दिमाग में चल रहा है, तनाव चल रहा है, स्ट्रेस चल रहा है, उन सब को त्याग दीजिए। कहिए, हे गंगा मैया, ये लो, ये मैंने दिया आपको। जस्ट लेट गो, जस्ट लेट गो, जस्ट लेट गो, जस्ट अलाउ all your unwanted feelings, hidden, stored feelings, which is the cause of your karma. Just let go and believe, as you are letting go, so you are becoming lighter and lighter, lighter and lighter, and very, very light. And this freshness, the blessing of Ma Ganga is entering in your body very deep down, making you happy, and it is embracing you, it is loving you. Just believe it's loving you. Just let go everything and feel you are dipping down in Ganga Ji. And like a mother, she holds you and brings you out of the Ganges
very pure and pious, and you feel relaxed. And the sound of this Ganga is taking you in a deeper, deeper mind. In all the levels of mind, you are just moving down in the mental level, and as deeper you are going, more relaxed you feel. So thank Ma Ganga, Rishikesh, Ganga Aarti, and all people who are present here. You can see a beautiful music around, played by a person sitting right near me. He is also promoting you to go deeper and deeper. I thank him. I thank Gangaji for all the blessings, and slowly and slowly come out of the meditation. Rub your palm, put it on your eyes, move your hands and legs, and look around.